खोलने तो अपने हाथ में पकड़ते जाना है, ऐसे खोलते जाना है, हाथ में पकड़ते जाना है। इसको घूमना हो ये इकट्ठी इसको दबा के रखना। कवर प्लास्टिक होता है, बड़े ध्यान से खोलना, इसको टूटना जाए सिस्टम ना होगी। इसका लूज है अंदर से, तो ये पीछे से ऊपर ये आप उंगली की मदद से इसको ऐसे करके खोल सकते हैं। ये हमने इशारे निकाल दिए, ये हमने सब और खोला। सबसे पहले हमने इसकी वायरिंग को डिस्कनेक्ट करना है और पाइप को डिस्कनेक्ट करना है। ठीक है जी, वायरिंग आपने पहले जजमेंट कर लेनी है, कौन कौन सी तार कहाँ कहाँ लगी हुई है। ठीक है, इसकी तार कहाँ कहाँ जाती है। सबसे पहले हमने तार उतारनी है। ये मेन लीड आ रही है पीछे से, ये वाली देखें मेन लीड, इसकी तार ये है, ये उतार देनी है। ठीक है जी, उसके बाद ये देखें क्या चीज़ है, ये ड्रेन पंप का जैक है, ये ड्रेन पंप का उतार देना है। ये देखें, ये हमारी मोटर की 3 तारें हैं, ये वाली रनिंग स्टार्टर और कॉमन। ठीक है जी, ये उतार दी हमने। ये हमारा कैपेसिटर की 2 तारें हैं, ये उतार दी हमने। और ये हमारी मेन लीड की तार, एक मेन लीड इधर लगी, एक मेन लीड इधर लगी। ठीक है जी, ये आपने पहले इसको जजमेंट करके देख लेना है कि कौन कौन सी तार है। फिर इसके बाद आपने यहाँ से ये उतार देना है। ये प्रेशर सेंसर है, ये इसकी नोक है, यहाँ इसको लगाया जाता है। ठीक है जी, ये इसको टप के जितना पानी भर जाता है उसके हिसाब से ये प्रेशर लेता है। ठीक है, पानी के हिसाब से ये प्रेशर बनाता है अपना। ओके जी, ये हमने उतार दिया यहाँ। अब हमने कनेक्शन भी डिस्कनेक्ट कर दिए और सब कुछ। और ये ड्रेन पंप का पाइप लगा हुआ है जो पानी को ये लेके आता है, यहाँ से हमने इसको ये भी ओपन कर लिया। ये भी ओपन हो गया, सबसे पहले ये कर लिया। अब इसका हम खोलेंगे टॉप, ऊपर से टॉप। इसमें क्या क्या चीज़ लगी हुई है, ये स्क्रू लगा हुआ है, ये स्क्रू लगा हुआ है। साथ साथ आपको बताते जाएंगे कि इसमें चीज़ें क्या क्या लगी हुई हैं, आपको ये भी पता होना चाहिए। ये हमने स्क्रू रखे इधर, ये हमने इसको उठाया, ये इसको उठाने का ये ऊपर वाला कवर उतार दिया। अब हमारा ये प्रेशर सेंसर लगा हुआ है, इनलेट वाल लगा हुआ है। ठीक है जी, ये हमारे हमने डिस्कनेक्ट कर दी हुई है। इसको खोलने का तरीका ये है कि हमने इसको ओपन करना है ऐसे। ठीक है जी, ये हमने पेच खोलने, ये भी पेच खोल दिया। ठीक है जी, ये यहाँ रखा, अभी इसके ऊपर उठा लिया, पीछे से उठाया पहले, फिर पीछे से, फिर आगे थोड़ा सा आगे निकाल के फिर इसको निकाल देना। हमने ये हमने डिस्कनेक्ट करनी थी इसकी वायरिंग, इसकी वायरिंग है जो पीसीबी को जाती है। ठीक है, ये पाइप है, ये हमारा इनलेट वाल लगा हुआ है। ठीक है जी, और ये हमारा प्रेशर सेंसर लगा हुआ है। ओके जी, ये हमने इधर रखा। ओके जी, अब हमने क्या करना है, इसको खोलने से पहले ये इसका कवर खोल लेना, ऊपर वाला कवर खोल लेना। ठीक है जी, ये हमने कवर खोला इसका। ओके जी, ये हमने कवरेज खोल दिया, ये हमने कवर खोल दिया, ये भी कवर खोल दिया, ये भी कवर खोल दिया, ये भी स्क्रू खोल दिया। 4 स्क्रू लगे हुए हैं इसके। ठीक है जी, ये स्क्रू हमने इधर रखी है। अब इसके लॉक देख लें, लॉक इधर है, ये इसके लॉक है, ये देखें, ये इसके लॉक है। ठीक है जी, ये लॉक सबको एक एक करके हाथ की मदद से ही इसको खोल देना। ठीक है जी, ये प्लास्टिक के लॉक होते हैं, लॉक हम खोल देने हैं। हमारा
कवरेज उतर गया, ये हमने यहाँ रख दिया। जैसे जैसे मशीन खोलते जाना है सामान उसका वैसे ही रखते जाना है, ठीक है जी। अब हमने इसको खोलना है, इसका ये वाला फूल थोड़ा सा पेचकस की ओर से इसको ये निकाल लेनी है। ऊपर इसकी ढक्कन होता है, इसका पेच खोलना है। ये क्लॉकवाइज बंद होता है, एंटी क्लॉक खुलता है। ये देखिए ये एंटी क्लॉक इसको खोला जाएगा, ये एंटी क्लॉक खुल रहा है, ठीक है जी। ये हमारा ये एंटी क्लॉक खुल गया पेज। ये पेज हमने, ये फूल का पेज है, ये हमने खोल दिया। ये हमने रखा, ये हम अब इसको फूल निकालेंगे। फूल निकालने के लिए बैलेंस के साथ इसको ऊपर निकालना है, इसके साथ बैलेंस के साथ इसको ऊपर निकालना है। कैसे निकलेगा, थोड़ा सा इसको हिलाना है, हिलाने के बाद फिर ऐसे ओर की मदद से इसको निकाल लेना है। देखिए थोड़ा सा हमने इसको इधर से पकड़ा, इधर पकड़ा, तो ये फूल निकल आया, ठीक है। ये फूल निकालने का तरीका ये है, ये फूल निकल आया है। अब हमने इसको, ये 38 नंबर गोटी है, कितने नंबर, ये 38 नंबर गोटी, इसको गोटी लगाई हुई थी, हमने पहले चेक किया हुआ था, फिर हमने खोलने का बता दिया था। ये कैसे खुलेगी, ये देखें, ये एंटी क्लॉक खुलेगी, ये एंटी क्लॉक खुलेगी, ठीक है। ये हमने इसको, ये बोर्ड उतार लेना है, ठीक है जी। ये 38 नंबर है और इसके नीचे एक वाचल होगी लोहे की और एक रबड़ होगा प्लास्टिक, इसका ये वाला, ये ये देखें, ये चीज़ें दोनों हमने साइड पे रख देनी है। अब इसको टप निकालना है, कैसे निकालना है, दोनों साथ पकड़ के इसको ऐसे टप निकालना है। ये टप हमने निकाला, ये टप भी हमने यहाँ रख दिया, ठीक है जी। अब हमने इसका निकालना है बाहर टप, इसका ये टप है, ये निकालना। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको इसके ये इसकी शाख है, ये निकालेंगे, ठीक है जी। ये निकाल दिया, ठीक है जी, ये निकाल दिया, ठीक है जी। यहाँ से ये बड़ा इजी तरीके से, कोई टेंशन नहीं है। ये हमने ये निकाल दिया, तो ये सारा डब निकल आएगा। ये देखिए डब ऐसे ये निकाल दिया मैंने, ये देखिए ये घंटा पाइप निकाल दिया। इसको उल्टा रखना है। देखिए अब बताता हूँ इसको, इसमें ये इसकी ड्रेन मोटर लगी हुई है, ये पंप लगा हुआ है ड्रेन का, जो गंदा पानी जो इसमें होता है सर्फ वाला वो निकाल के ये बाइक फेंक देता है, ठीक है। ये क्लच की मदद से करता है। ये देखिए ये क्लच जब ड्रेन काम करती है तो ये ऐसे कर लेती है, एक तो इसका ये क्लच इसका ऐसे करता है और एक इसकी ड्रेन को, इसके अंदर काला रबड़ लगा हुआ है, जो काला रबड़ होता है वो ड्रेन को दबा के रखता है, पानी बाहर नहीं आने देता। जब ड्रेन ये ऐसे करती है तो पानी बाहर आ जाता है, ठीक है। ये इसका गियर बॉक्स है, ये इसकी मोटर है, ये सिर्फ इसमें लगी होती है टप के साथ, ठीक। ये स्क्रू लगे हैं, ये खोलने का तरीका, ये टप, ये जो है गियर बॉक्स और ये मोटर साथ इकट्ठी अटैच की होती है, ठीक है। बस यही आसान तरीका है इसको खोलने का। बाकी इसमें हमारा ये वायरिंग थी, ये हमारे 4 शाफ्ट पड़े हुए हैं, ये 4 शाफ्ट इधर रख देने हमने, वैसे बॉडी के साथ ही ये शाफ्ट खराब ना हो जाए, ठीक है जी। ये 4 शाफ्ट और इसका ये कैपेसिटर लगा हुआ है, ठीक है जी। ये कैपेसिटर देखें, ये 11 UF का लिखा होता है। ये अगर कैपेसिटर के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा हुआ, देखा तो मैं आपको, इसके कुछ भी नहीं लिखा हुआ, कहीं भी आपका कोई नंबर वगैरह नहीं लिखा हुआ, ठीक है। कैपेसिटर के नंबर कोई भी लिखा होता है बाद में नहीं, मगर मोटर पे दिखाते हैं कि मोटर पे भी जो बना हुआ है उस पर सब कुछ लिखा होता है। ये देखें, ये आपको दिखाएंगे, ये सब की डिटेल उसके ऊपर लिखी हुई है, इसकी कॉमन कौन सी है, रनिंग स्टार्टिंग सब कुछ लिखा हुआ है। ये डायग्राम मोटर का है, ठीक है। इसके कैपेसिटर की कैपेसिटी भी लिखी होती है, ठीक है जी। आप इधर से अगर पर्ची नहीं है तो आप इसको मैक्सिमम 10 से 11 UF का कैपेसिटर इसमें इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है जी। ये देख लिया। अब ये कैपेसिटी कहाँ रखें, ये बाद मशीनों में अपना रूल होता है, हर किसी का अपना अपना तरीकाकार है, ठीक है जी। ये देखिए, ये क्लिप किया मैंने, यहाँ से ये कैपेसिटर मैंने निकाल दिया, ये इसका कैपेसिटर है, ठीक है जी।
ये इसका कैपेसिटर है। यहाँ से इसको बाहर निकालने का तरीका ये है कि ये स्क्रीन पे लगा हुआ है, ठीक है जी। इस पे कहीं भी नहीं लिखा हुआ, देख सकते हैं आप, कहीं भी आपके ऊपर कहीं भी नहीं लिखा हुआ 11 UF, मगर इसकी मोटर के ऊपर जरूर लिखा हुआ है कि ये कौन सा कैपेसिटर कहाँ कितने UF का लगा होता है, ठीक है जी। ये इसका कैपेसिटर है, इसको पैक करने का ये है तरीका, ठीक है जी। अब यहाँ इसको साइड कर देते हैं। ये कैपेसिटर फिट हो गया। बताते हैं कि इसमें से कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए थे, कौन कौन सा सामान लगा हुआ है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में, ये आपको दिखाते हैं। आए, ये इसका पैनल है सर, ये इसका इनलेट वाल लगा हुआ है, ये इनलेट बॉक्स है पानी के लिए जो अंदर से पानी इसके सर्फ के जरिए जाता है। और ये देखें, ये इसका प्रेशर सेंसर है, प्रेशर सेंसर इसको सेंस करता है। इसकी बैक कवर से दिखाता हूँ आपको, ठीक है जी। ये इसका लगा हुआ PCB कंट्रोल पैनल, और ये इसका प्रेशर सेंसर लगा हुआ है। ये जो आपको बताई थी कि सर्फ की डब्बियाँ यहाँ से ये, ठीक है जी। ये इसका बॉक्स है पानी वाला, फिल्टर वाला, इसी से होकर ये पानी नीचे आता है, ओके जी। ये इसका फ्रंट बैक देखें, ठीक है जी। सबसे पहले ये उतारना होता है पीछे कवर, उसके बाद ये कवर उतार के, ये भी पिछले वाला कवर उतार के ये फूल निकालना होता है, फूल ये निकालना होता है, फूल निकालना होता है, टप निकालना होता है। टप का ये नट लगा हुआ है मैक्सिमम 38 mm का, ठीक है, वो निकालना होता है। ये घूटी की मदद से निकलता है। और ये बात आपको खास बता दें कि ये जो नट बोल्ट होता है ये क्लॉक वाइज बंद होता है, एंटी क्लॉक खुलता है। क्लॉक वाइज बंद होता है और एंटी क्लॉक खुलता है। इसकी चूड़ी ऐसे संभल की जाती है, ठीक है। और इसको बता रहे आपके बारे में बताएं, ये टप में चौरस लगा होता है, गोल नहीं होता। ये देखिए, ये चौरस है, ये बीच में चला जाता है, उसके बीच में जाके क्लिप हो जाता है ऐसे, ठीक है। ये जो शाफ्ट होती है ना उसकी, ये जो मैं आपको दिखाता हूँ, ये शाफ्ट देखिए इधर है। ये बॉक्स की शाफ्ट दिखाता हूँ ये कैसे काम करती है, ये बॉक्स कैसे काम करता है। देखिए, ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये जो है ऊपर वॉशिंग और नीचे स्पिन का काम करती है। ये नीचे स्पिन का काम करती है। ये जो बने ना, ये देखिए चौरस, ये चीज ये इसमें क्लिप हो जाती है, ठीक है। और ऊपर ये फूल की जगह फिट होता है, यहाँ फूल फिट होता है, ठीक है। नीचे जो है ये इसका टप फिट होता है जो स्पिन का काम करता है, ठीक है। ये यहाँ इसका पानी जितना भी गंदा होता है सर्फ वाला, या इस जगह से होके ये चला जाता है, नीचे से ड्रेन कर लेते हैं, ओके जी। और बाकी इसका ये ड्रेन पंप देगा आपको देख रहे हैं। और बाकी इसकी सर बॉडी है सारी ये वाली, ठीक है। ये इसकी मेन लीड की पावर है, ठीक है। ये दो तारें हैं इनकी। हमने आपको बता दिया है कि इसको खोलने का सारा मुकम्मल सेफ्टी तरीका। अब मिलेंगे आपको एक नई वीडियो में।